हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप लोग? अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं एंड यू डोंट नो मी, देन आई एम कृषिका। एंड आज के इस व्लॉग में आई एम गोना टेल यू कि मेरा स्नैप का स्कोर क्या आया एंड आज अब फाइनली हाउ आई एम स्टार्टिंग फॉर माय कैट 2025 प्रेप। तो मैं अभी फिलहाल मुंबई में हूँ एंड आई एम गोइंग टू जॉइन ऑफलाइन कोचिंग फॉर आर्मिस्ट। आज मेरा पहला दिन है, सो आई एम रेडी टू गो देयर। तो अभी इट्स 1 o'clock एंड अभी मैं निकल रही हूँ क्योंकि मेरे क्लासेस इट्स फ्रॉम 2 o'clock। सो लेट्स सी व्हाट हैपेंस। मैं आने के बाद आई टेल यू कि क्लास में क्या हुआ, मजा आया या कैसा क्लास था, आज क्या पढ़ा, आई लेट यू नो। एंड मेरे स्नैप में हाईएस्ट स्कोर 31.75 आए हैं एंड बट इसमें भी कुछ नहीं हो पाएगा, बट जिसमें मुझे एक्सपेक्टेशन थी उससे बहुत ज़्यादा अच्छा है। मेरे फर्स्ट स्लॉट में 31.75 आए, सेकेंड स्लॉट में मेरे कम आए, इट्स 25, एंड देन अगेन इन थर्ड स्लॉट आई गॉट 28 और समथिंग 29 like that. So yes, all of those are much more good than what I have expected. But still अगर साथ में एक ही कॉलेज मिलने वाला है ऐसा भी पुणे, क्योंकि मैंने इसलिए मचाड़ी का फॉर्म नहीं भरा था एंड बोथ ऑफ देम एक्सेप्ट with more marks, right? So ये वाला तो नहीं हुआ and also I wasn't prepared for that, right? I didn't give the exam, so I don't know what will happen in that. So yeah, now I'll be preparing for CAT 2025. So yes guys, I'll meet you after I come back. Yes guys, it's 5 o'clock and I'm back after my classes. मज़ा तो बहुत आया क्योंकि वहाँ पे उन्होंने आज तो बेसिक कैलकुलेशन वैदिक मैथ्स करवाया, बट बहुत इंटरेस्टिंग था सेशन, बहुत मज़ा आया। ऑफलाइन क्लासेस का मज़ा कुछ और ही है। गाइस आई वुड रिकमेंड अपने यहाँ पर ऑफलाइन क्लासेस ही ज्वाइन करो क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस में अपना डिस्ट्रैक्शन बहुत होता है एंड ऑफलाइन में मैंने मतलब आज 2 hours बिना डिस्ट्रैक्शन, क्योंकि हम क्लासेस में थोड़ी ना फ़ोन वोन लेके बैठ सकते हैं, तो इसलिए ऑफलाइन क्लासेस ही ज्वाइन करो। आई वुड रिकमेंड, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। आज तो फर्स्ट डे था एंड अब माय सेकंड डे विल बी ऑन मंडे, सो लेट्स सी उस दिन कैसा होता है, क्या होता है। आई लेट यू नो गाइस एंड लेट्स सी व्हाट हैपेंस। और अभी तो आई एम बैक एंड तो मेरा अभी प्लान यही है, मोस्ट प्रोबेबली आई विल जॉइन, मोस्ट प्रोबेबली नहीं, हाँ मैं यही जॉइन करने वाली हूँ क्लासेस आईएमएस का। सो ऑफलाइन बैच इट विल बी हेल्पफुल। तो अभी मैं नेक्स्ट ब्लॉग से यही बनाऊंगी, मैं क्या क्या पढ़ रही हूँ और मैं कितना सिलेबस कवर कर रही हूँ, उधर क्या पढ़ाया मेन टॉपिक, एंड मैं घर पे आके क्या पढ़ रही हूँ। सो यस, आई विल बी डूइंग दैट। लेट्स सी व्हाट हैपेंस। तो दैट्स इट फॉर टुडे। अगर आपको मेरे ब्लॉग अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल नोटिफिकेशन आइकन ऑन करना नहीं भूलिएगा। बाय बाय।